दोस्तों एक भाई बहन चिप्स खा रहे थे, फोन देख, तभी उधर से गरीब लड़का आ जाता है, बोलता है कि मुझे कुछ नहीं खाया, मुझे कुछ दे दो। तभी उसका भाई उसे कुछ देने लगता है चिप्स। तभी वो उसकी बहन मना कर देती है, उससे छीन लेती है कि उसे कुछ नहीं देना है। तभी वो गरीब बच्चा एकदम उदास होकर वहां से चला जाता है। फिर इस गरीब लड़के के साथ जो हुआ वो जानने से पहले मैं महादेव से एक ही रिक्वेस्ट कर, जो इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करे, उसका परिवार हमेशा खुश रहे। तो तभी उधर से वो लड़का आ जाता है और लड़का उसे चिप्स और कुछ खेलने के लिए कुछ दे देता है और वो उसके सामने ब्लिंक भी करता है। इसके लिए एक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।